हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी विल लर्न चैप्टर टू आवर गवर्नमेंट। इंडिया इज अ डेमोक्रेटिक कंट्री। इट मीन्स द लीडर्स इलेक्टेड बाय पीपल फॉर्म्स द गवर्नमेंट इन आवर कंट्री। द गवर्नमेंट इन आवर कंट्री हैज थ्री आर्म्स और पार्ट्स। ओके, वी कैन से थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट। द फर्स्ट वन इज Executive, Legislature and Judiciary. We'll study about Legislative. What is the meaning of legislate? Legislate to means to make laws, to make the rules. Laws are necessary for every country to function. So, the work of making law is the work of legislature. Legislature makes the laws. The legislature is responsible for making laws. The executive is responsible and executive takes care that the laws come into action. Executive runs the country according to these laws. The judiciary makes sure that everything actually happens according to the law. Judiciary protects the law and gives justice to people. It uses the law to solve the dispute or cases among the citizens. Okay, so whenever there is a complaint, there is a dispute, judiciary solves the matter and gives the look at this picture. These are the three parts of union government: Parliament, Executive and Judiciary. Okay, Parliament is the law framing body. Okay, Executive is the one who runs the country. So, the Union Legislature. The Union Legislature or the law making body for the whole country is the Parliament. Parliament is also known as Union Legislature. ओके, लॉज कौन बनाता है? पार्लियामेंट. ओके, पार्लियामेंट में लॉज चेंज होते हैं, उसमें एडिट होते हैं, यानी कि अमेंडमेंट्स होते हैं. सो पार्लियामेंट इज अ बॉडी विच मेक्स द लॉ. पार्लियामेंट हैज टू हाउसेस, लोकसभा एंड राज्यसभा. लोकसभा इज लोअर हाउस कॉल्ड लेजिस्लेटिव असेंबली एंड Rajya Sabha is the upper house known as Legislative Council. The president whose signature is needed in all the laws is also the part of legislature. जो president है वो भी parliament का ही एक हिस्सा है. Okay, he is the member of the parliament. So the president is also the part of legislature. The Lok Sabha. The Lok Sabha is the lower house of the parliament. The members of Lok Sabha are elected by people of the country during general elections. Okay, voting हम करते हैं, तब Lok Sabha के members को हम elect करते हैं. We choose the members of Lok Sabha. Any Indian who is 18 or older can vote in this election. जो भी 18 या 18 से above का citizen है अपनी कंट्री का, वो वोट कर सकते हैं. द जनरल इलेक्शंस आर हेल्ड एवरी 5 ईयर्स. हर 5 साल में एक बार जनरल इलेक्शन होते हैं, यानी एक बार हम लोग वोट करके अपना कैंडिडेट चूज करते हैं, राइट? सो एनी इंडियन हु इज ऑफ 18 और अबव 18 कैन वोट. For the elections, the country is divided into many areas called constituencies. Abhi voting ke liye. Okay, for the voting purpose, for elections, the country is divided. Ek hi country mein alag alag area wise voting hoti hai. Yani it is divided into constituencies. Okay, the people of each constituency, yani people of each area goes and elects the government. The last time the general elections were held in 2019.
पिछली बार व्हाट वाज द लास्ट टाइम व्हेन जनरल इलेक्शंस वो हेल्ड, इट वाज हेल्ड इन 2019. सो नाउ आफ्टर 5 ईयर्स ऑफ 2019, 2019 के साथ जब हम 5 ईयर्स प्लस करेंगे, नेक्स्ट इलेक्शन विल बी एट दैट टाइम. ओके, The people of each constituency are free to vote for any of the contestants from their constituency. Now, हर एक एरिया वाइज ठीक है कंटेस्टेंट होंगे, पार्टिसिपेंट्स होंगे, जो कैंडिडेट्स होंगे उनमें से हम अपने पसंद के कैंडिडेट को वोट कर सकते हैं. ओके, सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ दिल्ली एंड दिल्ली इज डिवाइडेड इंटू 7 कॉन्स्टिट्यूएंसीज. हमें यहाँ पर दिल्ली का एग्जाम्पल लिया है कि दिल्ली 7 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड है. हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में से लोग वोट करेंगे और अपना अपना लीडर अपना जो है वो सिलेक्ट करेंगे. ओके, तो मेजॉरिटी जिसको मिलेगा, मेजॉरिटी वोट्स जिसको मिलेगा वो आगे जाएगा, वो पार्टी बनाएंगे. ओके, सो यूजुअली द कंटेस्टेंट हु विल गेट द मैक्सिमम वोट विल फॉर्म अ पार्टी. सो वी कैन वोट ओके द कंटेस्टेंट्स फ्रॉम आवर कंस्टिट्यूएंसी. नाउ एनी इंडियन हु इज 25 और ओल्डर कैन बी अ कंटेस्टेंट. अभी जो भी इंडियन 25 ईयर्स की एज का या उससे बड़ा है वो इलेक्शन में रह सकता है. ओके, इलेक्शन में रहने के लिए उसे कोई पार्टी ज्वाइन करनी पड़ेगी. सो पार्टी यानी कि बीजेपी, कांग्रेस, ओके, आम जनता पार्टी, ऑल दिस आर द एग्जांपल्स ऑफ पार्टी. द कंटेस्टेंट हु गेट्स द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ वोट्स फॉर्म अ कंस्टिट्यूएंसी एंड गेट्स इलेक्टेड टू लोकसभा. ओके, जो भी कंटेस्टेंट को वोट ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिलते हैं उस कंटेस्टेंट की उस पार्टी को गवर्नमेंट बनाने.
Executive arm of Union government consists of President, Vice President and Prime Minister and Council of Ministers. The President is the head of the Union Executive. Okay, हमारा जो यूनियन गवर्नमेंट है, ठीक है, वो उसमें प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है. द प्रेसिडेंट इज़ द हेड ऑफ द यूनियन एग्जीक्यूटिव एंड आवर करंट प्रेसिडेंट इज श्री रामनाथ कोविंद. एवरी न्यू लॉ दैट इज मेड मस्ट हैव हिज और हर सिग्नेचर. जो भी प्रेसिडेंट है उनकी सिग्नेचर नेसेसरी होती है हर एक न्यू लॉ या चेंजेस जो अमेंडमेंट्स होते हैं उसमें. ओके, सो एंड द रियल वर्क इज डन बाय काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर. ओके, एवरी डिसीजन द गवर्नमेंट टेक्स इज इन द नेम ऑफ प्रेसिडेंट. हर एक डिसीजन है वो प्रेसिडेंट के नाम से लिया जाता है. उस प्रेसिडेंट की साइन इंपॉर्टेंट होती है. एवरी न्यू लॉ दैट इज मेड मस्ट हैव His signature. However, the real work of running the country is done by Prime Minister and Council of Ministers. Let us say that President is like a grandparent and his or her advice is respected by everyone. But he or she does not do the actual work. Yani, President looks after all the works which are going on. President is like a supervisor. He is like a grandparent. Okay, he is like a grandparent. The real work is done by Prime Minister and Council of Minister. The President and the Vice President are elected for the term of 5 years. President or Vice President 5 साल के लिए elect होते हैं, choose किए जाते हैं. The President is elected by the elected members of Parliament and those of legislative assemblies of the states and union territories of Delhi, Puducherry and Jammu and Kashmir. Okay, अभी Prime Minister और Council of Minister actual work करते हैं. सारे decision Prime Minister लेते हैं. ओके, बट उनको सुपरवाइज करते हैं अपने प्रेसिडेंट. द प्रेसिडेंट एंड द वाइस प्रेसिडेंट आर इलेक्टेड फॉर द टर्म ऑफ 5 years, 5 साल के लिए. नाउ स्टूडेंट्स, डू यू नो हु इज आवर करंट वाइस प्रेसिडेंट? ओके, आपको पता है कि वाइस प्रेसिडेंट कौन है? सो दिस यू हैव टू फाइंड आउट बाय योरसेल्फ. ओके, यू हैव टू फाइंड आउट एंड राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन. आपको कमेंट करना है कि हु इज द वाइस प्रेसिडेंट. The President is elected by the elected members of Parliament and those of legislative assemblies of states and union territories of Delhi, Jammu Kashmir and Puducherry. Yani, हमने जिनको elect किया है वो states के elected members और Parliament के members मिलकर President को elect करते हैं, choose करते हैं. जो party को maximum वोट्स मिले होते हैं और जो मैक्सिमम मेंबर्स होते हैं वो सारे मिलके प्रेसिडेंट को वोट करते हैं. द वाइस प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड बाय द पार्लियामेंट. वाइस प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट के थ्रू इलेक्ट होते हैं. इन द एब्सेंस ऑफ प्रेसिडेंट द वाइस प्रेसिडेंट एक्ट एज द प्रेसिडेंट. अभी प्रेसिडेंट के एब्सेंस में, ओके, जब प्रेसिडेंट नहीं अवेलेबल होते हैं तब वाइस प्रेसिडेंट ही प्रेसिडेंट की तरह एक्ट करते हैं. ओके, उनके डेप्यूटी होते हैं. ओके, इट एक्ट्स लाइक द प्रेसिडेंट. द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स द लीडर ऑफ द पार्टी और द ग्रुप ऑफ पार्टीज विद द मेजॉरिटी ऑफ सीट्स इन द पार्लियामेंट इज अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर बाय द प्रेसिडेंट. ठीक है, आफ्टर जनरल इलेक्शन द पार्टी That wins the majority, जो भी majority votes जिनको मिले होते हैं, majority members होते हैं, वो government बनाते हैं और their leader is appointed as prime minister. और उनका leader prime minister होता है. The prime minister select the council of ministers from among the members of parliament. अभी parliament जो है उसमें बहुत सारे members हैं, राइट? तो अभी पार्लियामेंट में से प्राइम मिनिस्टर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सिलेक्ट करते हैं, राइट? एंड दिस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स आर सिलेक्टेड बाय प्राइम मिनिस्टर. ओके, द प्राइम मिनिस्टर चूजेस द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स फ्रॉम मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट.
Okay, dear students, take care. Find out who is the vice president and comment down in the comment section. Hope you enjoyed this video. You also have to read the chapter. Thank you.